मनीषा शर्मा कक्षा छठवीं की ओर से आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका नाम है वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरी झुंडी के दाने रुचि से रस खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे बिजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। वो छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। धन्यवाद।